हेलो गाइस, हम फिर से आ चुके हैं न्यू वैरायटी लेके। सो गाइस, ये है बैगन का भरता। अगर आप लोग बनाना आपको नहीं आता है तो सो गाइस, ये है बैगन का भरता। ये मैंने बनाया है स्पेशल। और सो गाइस, अगर आपको फुल वीडियो इसकी देखनी है कैसे बनाते हैं और कैसे इसको बनाते हैं बैगन का भरते को, सो मेरे यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और मुझे फॉलो कर लीजिए, क्योंकि इसकी फुल वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ। ये अभी शॉर्ट है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, फुल वीडियो में आपको लाने वाला हूँ। जल्दी से जल्दी मुझे सब्सक्राइब कीजिए।